नवंबर को बोनफायर नाइट मनाई जाती है। इस बोनफायर नाइट की तारीख 400 साल पुरानी है। 1605 ईस्वी किंग जेम्स फर्स्ट के जमाने में एक 15 रुकनी कैथोलिक इंतहा पसंद ग्रुप ने 5 नवंबर स्टेट ओपनिंग की तकरीब के मौका पर पार्लियामेंट ऑफ बरतानिया को धमाका खेज मवाद से तबाह करने का मंसूबा बनाया। इतला मिलने पर एक अफसर रॉबर्ट सेसल ने 4 नवंबर 1605 को तकरीब से एक दिन कबल सर्च करवाया। पार्लियामेंट के तहखानों में इंतहा पसंद कैथोलिक ग्रुप का एक अहम रुकन गाय फॉक्स 2500 किलोग्राम धमाका खेज मवाद के साथ पकड़ा गया, जिसने पुरतशद्दुद तफ्तीश के बाद तस्लीम किया कि वो आग लगाने के लिए ही बैठा हुआ था। 31 जनवरी 1606 में गाय फॉक्स को इबरतनाक फांसी दी गई। बरतानिया के अवाम ने अगले साल 5 नवंबर 1606 को किंग्स जेम्स और पार्लियामेंट के बच जाने पर जश्न मनाया। जश्न में गाय फॉक्स से पुतले जलाए गए। जश्न वाली रात को बोनफायर नाइट और गाय फॉक्स नाइट का नाम दिया गया। आज भी बरतानिया के अवाम 5 नवंबर को बोनफायर नाइट मनाते हैं और गली मल्ले की खाली जगहों, पार्कों और चौराहों पर घरों से पुराना फर्नीचर लेकर ढेर लगाते हैं और आग लगा देते हैं और खूब आतिशबाजी करते हैं। ये एक ऐसा मौका है कि ये अपना ब्रिटेन पार्लियामेंट को हराने की कोशिश की। ये एक तरीके का है जो बस लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, मजे कर रहे हैं। Yeah, we're enjoying it. Oh, despite the bad weather, we love it. The fireworks have been beautiful. Celebrating bonfire. We're all mixing in different cultures. We're British Muslims. We're ready, prepared to join in with the culture. याद रहे कि त्योहार के बहाने पुराना फर्नीचर और घरों का टूटा फूटा बेकार सामान ठिकाने लगाने का भी ये सस्ता तरीन तरीका है। हेल्थ एंड सेफ्टी के इदारों की तरफ से ताकीद के बावजूद बरतानिया भर में कई लोग जख्मी होते हैं। ऐसे त्योहार पर वालिदैन अगर अपने बच्चों पर ज्यादा ध्यान दें और आतिशबाजी करने की हिफाजती तदाबीर अपनाएं तो हादसात की शरह में कमी वाक़ हो सकती है। अरशद रचाल, AY न्यूज़, ब्रेडफोर्ड।